वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। देखिए, आज आपने जो सवाल किया है वो हल्दी के बारे में है। हल्दी किस किस काम में हम किस प्रकार ले सकते हैं। और आँख से अधिक मात्रा में पानी के साथ कीच आने पर क्या करना होता है। इसको या कफ की अधिकता हो या फिर जो है परदर की व्याधि हो, सब चीज़ों में ये काम देती है। इससे हल्दी को दूध में उबालकर तथा उसमें गुड़ मिलाकर पीने से अत्यधिक लाभ आता है। देखिए, ये है कच्ची हल्दी और ये हम घर में जो प्रयोग करते हैं ये पीसी हुई हल्दी। दोनों चीज़ें जो है आप कच्ची हल्दी भी डाल के कर सकते हैं इससे। उसके अलावा पंजीरी में भी काम आता है। और खांसी है तो सूखी खांसी या कफ युक्त खांसी, दोनों में ही हल्दी बहुत काम आती है। क्या होता है कि ये भुना हुआ चूरन को भून ले और शहद या घी के साथ इसको चाटना चाहिए, थोड़ा सा चूरन मिला के। इससे कफ कम होता है और खांसी ठीक हो जाती है। प्रमेह रोग, जिससे जो पर शहद व आंवले का रस तथा हल्दी का चूर्ण, तीनों चीज़ों को मिलाकर एक साथ लेना सभी प्रकार के परदर रोगों के लिए, प्रमेह रोग के लिए सबसे बेहतर होता है। प्रमेह रोग में लाभ पहुंचाता है ये। और बवासीर में थोर के दूध में हल्दी का चूर्ण को मिलाकर जो है उस मत्स्य पर लेप करने से बवासीर ठीक हो जाती है। देखिए, इसके अलावा चर्म रोग पर तिल के तेल में हल्दी का चूर्ण डालकर और लेप बना लें, फिर इसको शरीर पर लगाना चाहिए। चर्म रोग भी ठीक होता है। देखा दोस्तों, कितनी फायदेमंद है जो हम घर में प्रयोग करते हैं घरेलू हल्दी। इसके अलावा अम्बा हल्दी भी होती है जो दर्दों में काम देती है। अम्बा हल्दी की मैं दिखाऊंगा आपको कैसी होती है और फिर उसकी बात करेंगे। आज का जो मेरे चैनल वैद्य जी करनाल को देखते रहिए, लाइक शेयर व सब्सक्राइब करते रहिए ताकि सबका फायदा हो। शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।